एक सेकंड के लिए सोचो, अगर तुम्हें छींक आए और तुम उसे रोक लो तो बॉडी के अंदर क्या होता है। देखो, छींक तुम्हारी बॉडी का कोई सिंपल रिएक्शन नहीं, ये तुम्हारी बॉडी का डिफेंस सिस्टम है। जब धूल, बैक्टीरिया या पार्टिकल्स नाक में घुसते हैं तो नर्व्स ब्रेन को सिग्नल भेजती है और बॉडी उन्हें फोर्सफुली बाहर निकालती है। इस प्रोसेस में हवा और ड्रॉपलेट्स हाई स्पीड से बाहर निकलते हैं ताकि हार्मफुल पार्टिकल्स बॉडी से बाहर निकल जाए। लेकिन अगर तुम छींक रोक देते हो तो एयर फ्लो बाहर निकलने की वजह अंदर रिडायरेक्ट हो जाता है। रेयर केसेस में ये प्रेशर ईयर ड्रम, साइनस या थ्रोट पर स्ट्रेस डाल सकता है। इसलिए छींक छोटी लगती है पर ये बॉडी की नेचुरल क्लीनिंग सिस्टम है, उसे रोकना जरूरी नहीं और कभी कभी रिस्की हो सकता है।